हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ब्लॉग। दिस इज विक्रम, यू आर वाचिंग वीजी लाइफ। तो आज का सीन कुछ ऐसा है कि आज मैं विजिट करने आया हूँ गांधीनगर रेलवे स्टेशन, जो न्यू डेवलपमेंट हो रहा है। मेरे पीछे आप देख सकते हो, ये आपको जो होटल दिख रही है ये 5 स्टार होटल है, और इसके बाद जो अपने दिख रहा होगा ये रेलवे स्टेशन है, प्लेटफॉर्म है। तो इसके बारे में बात करूँ तो जो होटल बनने वाला है ये 5 स्टार होटल बनने वाला है, और वो भी 10 मंजिला बनने वाला है, और साथ में इसमें 300 जितने रूम्स होने वाले, वो भी आलीशान रूम होने वाले। तो हो सकेगा उतना मैं एक्सप्लोर करूंगा इस वीडियो को। वैसे एक न्यूज़ और दे दूं कि अभी जो मैं आया हूँ, मुझे न्यूज़ मिली है कि आज अभी यहाँ पर सीएम विजय भाई रूपाणी आने वाले हैं कुछ इन्फेक्शन करने के लिए। तो आई थिंक मैं पूरा अंदर से टोटली वीडियो तो नहीं ले पाऊंगा, बट ट्राई करूंगा फिर भी जितना भी फुटेज आपको दिखा सकूं। तो वीडियो पसंद आएगा तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा। आप चैनल पर मेरी पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और शायद दूसरे ब्लॉग भी देखिएगा। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं। तो मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं ये जो होटल है वो 5 स्टार होटल है, और वो पटरी मतलब प्लेटफॉर्म के ऊपर ही बनाया गया है। और उसके बाजू में एक ब्रिज दिख रहा होगा, डायरेक्ट ब्रिज होटल के अंदर कनेक्ट करता है कि आप डायरेक्ट कार में बैठ के वो होटल में एंटर हो सकते हो। सो एक अलग ही एक्सपीरियंस होने वाला है। था गांधीनगर रेलवे स्टेशन, जो पहला इकलौता इंडिया का रेलवे स्टेशन जो 5 स्टार होटल के साथ बनने वाला है, और जो जस्ट सामने महात्मा मंदिर दिख रहा होगा उसके जस्ट सामने ही है। और जो मैंने जैसा कहा था कि हमारे सीएम विजिट करने आने वाले, तो ऑलरेडी आ चुके हैं। मेरे पीछे देख सकते हो बहुत सारी गाड़ियां है, और वहाँ अंदर देख सकते हो। सो आज के ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। आपने वीडियो एंजॉय किया तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिए। आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, और सारे वीडियो भी चेकआउट कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह आपके लिए नए नए प्लेस एक्सप्लोर करता रहूंगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए प्लेस के साथ। तब तक ट्रैवल करते रहिए, एक्सपीरियंस करते रहिए।